रवि का आपका टोटल 431 टाइप किए हैं, 404 सही 28 गलत, मतलब 5% से थोड़ा सा ज़्यादा मिस्टेक हुआ। तो स्पीड हो गया इनका 36 वर्ड पर मिनट, क्वालिफाई है। उसके बाद विश्वजीत का 380 टोटल टाइप हुआ है, 368 सही है और 12 रॉन्ग गलत है, मतलब 38 वर्ड पर मिनट इनका स्पीड हो गया, वही 5% से कम है बस। उसके बाद तो मेरा 544 टोटल टाइप हुआ, 522 सही है 22 गलत, तो स्पीड हो गया 54.4।